सो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपका स्वागत है। ये हमारे पास है वन प्लस का C2 फ़ोन। कॉम्बो इसकी ब्रेक हो गई है, देख पा रहे होंगे आप, ये देखिए कॉम्बो इसकी ब्रेक हो गई है। तो हम लोग इसमें लगाना है कॉम्बो, ओलेड कॉम्बो लगाते हैं इसमें। तो चलिए वीडियो में आप बने रहिएगा। जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक कर लें।